अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ। आप देख रहे हैं यूसुफ टच यूट्यूब चैनल। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्यों मोबाइल हो चाहे वीगो टेल हो ओरिजिनल मॉडल होने चाहिए आपके, तब आप इस वीडियो को देखें। भाई देखें, नंबर मिलाएंगे तो अभी इसके ऊपर रिंगर की आवाज़ नहीं आएगी। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको ओपन कर लिया है, तो अभी आप देख सकते हैं इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों आपने सबसे पहले स्पीकर चेक कर लेना है। स्पीकर चेक करने के बाद अगर आपका स्पीकर ओके है फिर भी आवाज़ नहीं आ रही, अगर आपका मल्टीमीटर से आपने चेक करना है कि इसके पॉइंट भी ओके हैं फिर भी आवाज़ नहीं आ रही, तो दोस्तों आपको मैं सलूशन इसका बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों हम स्पीकर को चेक करेंगे। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं स्पीकर हमारा ओके है। स्पीकर ओके होने के बावजूद फिर भी आवाज़ नहीं आ रही। अभी हम इसकी लाइनिंग को चेक करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पीकर लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम चेक करेंगे स्पीकर और लाइनिंग भी ओके है, फिर आवाज़ नहीं आ रही, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही। दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, दोस्तों सबसे पहले आपको दिखाता हूँ मैं इसका पॉइंट कहाँ पे ठहरा हुआ है। दोस्तों इसका आईसी भी आपने चेंज नहीं करना, एक जंपर करना है। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं ये वाली जो कंपोनेंट आपको दिख रही है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं ये दो कंपोनेंट है, इसमें आप मल्टीमीटर के सारे चेक करेंगे, इसमें रीडिंग आ रही है दोनों में, फिर तो आपका आईसी का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर इसमें रीडिंग नहीं आ रही मैं आपको बताऊंगा आपने किस तरीके से जंपर करना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसमें रीडिंग आ रही है या नहीं आ रही। अभी इसमें ओके आ रही है, इस वाली साइड में रीडिंग नहीं आ रही। तो दोस्तों मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ किस तरीके से आपने इसको बनाना है, जंपर कहाँ से करना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं इधर इसके ऊपर रीडिंग नहीं आ रही, इस सिरे पे आ रही है, इस सिरे पे नहीं आ रही। देख सकते हैं इस सिरे पे रीडिंग नहीं आ रही। तो अभी हम इसके ऊपर जंपर करेंगे। अभी आपको बताएंगे जंपर आप किस तरीके से करेंगे। इसके आईसी का जो मेन सिरा है इसके अंदर आपने ये वाला जो सिरा है इसके अंदर आपने वायर को घुसाना है। तो अभी आपको बताते हैं किस तरीके से घुसाना है। इस रजिस्टर को रिमूव करेंगे। दोस्तों ये रजिस्टर किसी काम की नहीं है वैसे। अभी हम इस रजिस्टर को रिमूव कर चुके हैं। अभी हम इसका जंपर लगाएंगे। दोस्तों ध्यान से आपको जंपर लगाना पड़ेगा, इसके अंदर और भी पॉइंट होते हैं आईसी में, वहाँ पे लग गया तो आपकी आवाज़ फिर भी नहीं आएगी। तो दोस्तों हमारा जंपर लग चुका है। अभी हम चेक करेंगे कि हमारा जंपर बेसिकली वही है या दोस्तों हम मल्टीमीटर के सारे चेक करेंगे। दोस्तों ये जंपर लगाने के बाद आपको चेक कर लेना है मल्टीमीटर से कि आपका जंपर ओके लगा है, किसी और पॉइंट पे अटक गया तो आपकी आवाज़ नहीं आएगी। तो दोस्तों आपने ध्यान में रखना है कि ये जो जंपर है मैंने आईसी के अंदर से निकाला है। इसमें तो ऑलरेडी पॉइंट आ रहा नहीं था, देख सकते हैं आप यहाँ पे इसका पॉइंट मैंने मल्टीमीटर से चेक किया तो पॉइंट नहीं आ रहा था, इस सिरे पे नहीं आ रहा। तो अभी हम इस जंपर को इधर लगाएंगे। तो आपने जंपर ध्यान से लगाना है।
अभी देखें दोस्तों, हमने जंपर लगा दिया इसके ऊपर। ये जंपर आपने उसके ऊपर लगाना है। तो अभी हम चेक करते हैं दोस्तों। अभी हम स्पीकर लगा के चेक कर लेते हैं हमारी आवाज़ आ रही है नहीं आ रही। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी आवाज़ आना स्टार्ट हो चुकी है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।